Hello student, welcome to all. I hope you are doing well and healthy and fit. And yesterday we will discuss about knockout tournament and some formulas and some important things. Now today is about new chapter and chapter number 2, balanced diet and nutrition, sports nutrition. And our topic is sports nutrition. And our topic is balanced diet. What is a balanced diet? Balanced diet says that all the nutrients, macro and micronutrients, all the nutrients in your particular diet, in your diet, complete in one plate. Like in lunch time and dinner time, आपकी diet में सारे diets के nutrients के सारे component रहे. कौन-कौन से component? Two types component, macro and micro components. So balanced diet says that all the nutrients, macro and micro, in your diet, in sufficient amount for development of human being. So according to definitions, balanced diet is include all nutrients, macro and micronutrients. First we will discuss about the nutrients, how much nutrients and ratio of nutrients and which nutrients we required in our diet. First, before the ratio and things, we will discuss about the meaning of nutrients, meaning and balanced diet. And now we will discuss about the meaning and nutrients in your diet. Balanced diet, in your diet, fat and oil also use, milk and cheese also use, some pulses use, some fruits use, some green vegetables use, and cereals use, and butter at least 8 glass daily. So that the complete your balanced diet. 8 glass means 2.5 liter water and required in your body daily. So that is complete your balanced diet. And before the proceeding our nutrients part, now first we will know about the what is nutrients and what is the nutrition. Write down please. Nutrition. What is nutrition? Nutrition and nutrients. What is the nutrition and nutrients? Science which deal with interaction of food in relation to well-being of persons. Yeah, they study how food affects the body and provide energy through nutrients. न्यूट्रिएंट्स क्या है? न्यूट्रिशंस जो हमें अपनी फूड को अफेक्ट करते हैं, हमारी बॉडी को अफेक्ट करते हैं, हमारी बॉडी को प्रोवाइड एनर्जी देते हैं, वो कहलाते हैं न्यूट्रिशंस. प्रोवाइड अवर एनर्जी, प्रोवाइड फॉर द वी कैन सेट प्रोवाइड कंपोनेंट इन योर बॉडी, प्रोवाइड ऑल न्यूट्रिएंट्स in your body. उस प्रोसेस को बोलते हैं न्यूट्रिशन. एंड न्यूट्रिएंट्स में आती है कि कौन कौन से कंपोनेंट हैं जो हमारे कम्स अंडर द न्यूट्रिएंट्स. एंड फर्स्ट वी डिस्कस ऑल द न्यूट्रिएंट्स, लाइक फर्स्ट कार्बोहाइड्रेट, second
That is the main component of in your diet, in your nutrients, in your nutritions. So nutrients क्या है? Nutrients जो provide करते हैं nutrients, उस process को बोलते हैं nutrients. And nutrients means जो हमारे food में जो component होते हैं, कौन-कौन से component है? First carbohydrate, then second protein, then fat, vitamins, then vitamins के बाद आपका आता है minerals के बाद आता है fibers के बाद आता है आपका butter. जो all nutrients comes under the nutrition form or in your diet. ये सारे nutrients आपके diet में मिलेंगे. So हम इसको explain के साथ डिटेल में डिस्कस करते हैं कि कौन कौन से न्यूट्रिशंस की क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है और कौन से न्यूट्रिशंस कम अंडर द मैक्रो न्यूट्रिशंस एंड माइक्रो न्यूट्रिशंस. सो हेयर फर्स्ट वी डिस्कस अबाउट द मैक्रो न्यूट्रिशंस. विच टाइप न्यूट्रिशंस? टू टाइप न्यूट्रिशंस, मैक्रो न्यूट्रिशंस एंड माइक्रो न्यूट्रिशंस. इन्हीं सात न्यूट्रिशंस को दो भागों में डिवाइड किया, मैक्रो एंड माइक्रो न्यूट्रिशंस. नाउ हेयर two types nutritions. First macro, then second micronutrients. First macronutrients, then second micronutrients. So here in macronutrients भी क्या आते हैं? जो large amounts में हमें require होती है, हमारी body को जो large amount में require होती है, वो कहलाते हैं क्या? Macronutrients. जैसे कौन कौन सी हमारे macronutrients में? हमारा आता है क्या? Carbohydrate. Then second fat, protein, butter. ये सारे हमारे क्या आते हैं? मैक्रोन्यूट्रिशंस में. मैक्रोन्यूट्रिशंस. फर्स्ट कौन सा आता है? कार्बोहाइड्रेट, फैट एंड प्रोटीन एंड बटर. ये ऑल कम अंडर मैक्रोन्यूट्रिशंस बिकॉज दे रिक्वायर लॉट ऑफ एंड लार्ज क्वांटिटी इन योर बॉडी. सो दैट इज कम्स अंडर द मैक्रोन्यूट्रिशंस. एंड नाउ विल डिस्कस अबाउट माइक्रोन्यूट्रिशंस. माइक्रोन्यूट्रिशंस ओनली विच मिनरल्स. Vitamins, minerals, only two. So in also macro and fiber. So here in macronutrient, carbohydrate, fat, protein, butter and fiber. So here five elements, the five nutrients in comes under the macro size because a large size required in our body. Then in micronutrients, because they required in our body minimum size, less size, less amount, like minerals and multivitamins under this classify in micronutrients, minerals and vitamins. So that is a classification according to macro and micro. Now we will discuss which specific and main points related to carbohydrate, fat, protein, water and fiber. So first we are discussing about first carbohydrate, fat, protein and butter and fibers. First we will take one component, carbohydrate. Note down please. Now first we will take carbohydrate.
We will discuss about one macro component, most important and very very interesting component, carbohydrate. Everyone knows that carbohydrate is organic compound which is a primary source of energy. Carbohydrate kya hai? Primary source of energy. Primary source of energy. Carbohydrate kya hai? Primary source of energy. And इसलिए इसे बोलते हैं क्या? Energy giving food. इसलिए इसे बोलते हैं क्या? Second point. Energy giving food. इसलिए इसे क्या बोलते हैं? Energy giving food. क्योंकि इसके जो सिंपल शुगर होती है, जो सिंपल कार्बोहाइड्रेट है, वो दो शुगर के फॉर्म में काम करता है. सो इसमें दो फॉर्म होते हैं. कौन कौन से फॉर्म होते हैं? इसके टू फॉर्म है कार्बोहाइड्रेट. सिंपल कार्बोहाइड्रेट एंड सेकेंड कॉम्प्लेक्स. सिंपल कार्बोहाइड्रेट में आपका जाता है जैसे ग्लूकोज, फ्रेक्टोज, गैलेक्टोज, सुक्रोज एंड मल्टोज एंड लैक्टोज. मैं लिख देता हूं इन सिंपल कार्बोहाइड्रेट एग्जाम्पल ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, सुक्रोज मल्टोज एंड लैक्टोज. ये आपका सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स में था क्या? सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स में ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, सुक्रोज, मल्टोज एंड लैक्टोज, ऑल कम अंडर सिंपल कार्बोहाइड्रेट. नाउ ये अनदर सेकंड फॉर्म. इसका सेकंड फॉर्म क्या है? सेकंड फॉर्म है कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट. व्हाट सेकंड फॉर्म? कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट. अब कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स के एग्जांपल क्या हैं? जैसे स्टार्च, ग्लाइकोजन कहां स्टोर होता है? हमारी बॉडी में. कहां स्टोर होता है? हमारी मसल्स और लीवर में ग्लाइकोजन स्टोर होता है. ये फॉर्म ऑफ फैट, ये फॉर्म ऑफ कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट, सॉरी. एंड देन सेलुलोज, स्टार्च एंड डेक्सट्रिन. इनमें क्या होता है कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट में? सिंपल कार्बोहाइड्रेट में स्मॉल चेन रहती, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट में लॉन्ग चेन रहती. क्या? लॉन्ग चेन रहती है. इसलिए क्या बोलते हैं इसे? कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट. इसके एग्जांपल है हमारे स्टार्च, डेक्सट्रिन, ग्लाइकोजन, एंड सेलुलोज. ये हमारे क्या है? कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट इज एग्जांपल ऑफ कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट. स्टार्च, डेक्सट्रिन, ग्लाइकोजन एंड सेलुलोज, दैट इज एग्जांपल ऑफ कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट. कार्बोहाइड्रेट में टू फॉर्म हो गए, सिंपल कार्बोहाइड्रेट एंड कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट. कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट एग्जांपल बेस सिंपल कार्बोहाइड्रेट एग्जांपल. दैट इज मेन पॉइंट्स. नाउ प्लीज राइट डाउन. नाउ
We all know that carbohydrate is an energy giving food. So ये कितनी एनर्जी प्रोवाइड करता है? ये करता है 17 किलो जूल पर ग्राम ऑफ कार्बोहाइड्रेट, पर ग्राम ऑफ कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट कितना? 17 किलो जूल पर ग्राम ऑफ कार्बोहाइड्रेट। 8 ग्राम में कितना मिलता है? 17 किलो जूल मिलता है। और ये हमारी जो कार्बोहाइड्रेट है वो हमारी कितनी एनर्जी देता है हमारी बॉडी को? हमारी टोटल एनर्जी में से 45 to 65% एनर्जी किसके थ्रू आती है? थ्रू द फ्रॉम कार्बोहाइड्रेट, ओनली फ्रॉम कार्बोहाइड्रेट इन अवर बॉडी, फ्रॉम द टोटल एनर्जी 45 to 65% एनर्जी कम फ्रॉम कार्बोहाइड्रेट्स इन टोटल हमारी टोटल एनर्जी से 45 to 65% एनर्जी डायरेक्टली कम फ्रॉम कार्बोहाइड्रेट। हमारी टोटल एनर्जी उसकी 45 to 65% एनर्जी कम फ्रॉम कार्बोहाइड्रेट। दैट इज अ वेरी मेन एंड वेरी बिग सोर्स ऑफ एनर्जी गिविंग सब्सटेंस। सो इसलिए हम जब भी एनर्जी के लिए होते हैं तो डायरेक्ट ग्लूकोज भी लेते हैं घोलकर, और हम सबसे ज्यादा एनर्जी के लिए जो मैराथन रन होते हैं, चावल, हमारा आलू, हमारे केला, ऐसे फॉर्म जो मीठे जो चीजें, गुलाब जामुन हुई, हमारी मिठाई हुई, हमारी स्वीट्स हुई, सभी में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है। ये एनर्जी गिविंग सोर्सेस हैं हमारे, ये एनर्जी देते हैं कार्बोहाइड्रेट। चावल कार्बोहाइड्रेट सोर्स, सारे दाल, सारे चावल, आलू, केला, ये सब कितने हैं? कार्बोहाइड्रेट के एग्जांपल हैं। अब हम पढ़ेंगे कि इसमें मॉलिक्यूल कंसिस्ट क्या रहते हैं, इसके मॉलिक्यूल में कौन कौन से एटम रहते हैं, कार्बोहाइड्रेट में कौन कौन से एटम्स होते हैं, सिर्फ 3 एटम्स होते हैं। कौन कौन से? कार्बन एटम, हाइड्रोजन एटम एंड ऑक्सीजन एटम मेक कार्ब्स मॉलिक्यूल। कार्बन एटम, हाइड्रोजन एटम, ऑक्सीजन एटम मेक कार्ब्स मॉलिक्यूल। क्या बनाते हैं? कार्ब्स मॉलिक्यूल्स बनाते हैं। क्या? कार्ब्स के मॉलिक्यूल्स को बनाते हैं। कौन कौन से? कार्बन एटम, हाइड्रोजन एटम, ऑक्सीजन एटम में, ऑक्सीजन एटम में तीनों मिलकर क्या बनाते हैं? एक कार्ब्स मॉलिक्यूल्स को बनाते हैं। सो इनमें तीन ही एटम पाए जाते हैं, कार्बन एटम, हाइड्रोजन एटम एंड ऑक्सीजन एटम। अब हम बात करते हैं इनमें रेशियो क्या रहता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का। इसमें वाटर में जैसे रेशियो होता है 2:1, सो ऐसे ही इनका डिफरेंट डिफरेंट रेशियोज हैं। अब हम बात करेंगे कि हमारी बॉडी में कार्बन के बेसिस पर क्या क्या डिपेंडेंट कंडीशंस हैं, क्या क्या डिसीजेस हैं। हमारी हेल्थ कंडीशंस पर बात करें तो हेल्थ कंडीशंस है हमारी कि एक्सेसिव इंटेक, जब हम एक्सेसिव, अब इसमें भी क्या है, जब हम लैक है, लैक कार्बोहाइड्रेट है, अब दो कंडीशन होते हैं, दो कंडीशन में हमारी बॉडी में रिस्पॉन्स करती है, लैक कार्बोहाइड्रेट है एंड एक्सेस कार्बोहाइड्रेट है। वेन लैक कार्बोहाइड्रेट इन अवर बॉडी, लैक कार्ब्स इन बॉडी, जब हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट की कमी रहती है तो कौन कौन सी सिचुएशंस आती हैं और कौन कौन सी जो हमारी बॉडी में रिस्पॉन्स होते हैं वो हम देखेंगे। इसमें क्या होता है, इसके कारण जब लैक ऑफ कार्बोहाइड्रेट होती है क्या होता है? लूज स्किन,
लूज स्किन, लूज स्किन। देन इसके बाद वेट लॉस, देन इसके बाद वीकनिंग ऑफ बॉडी एंड फटीग, ऑल कंडीशंस ड्यू टू लैक ऑफ कार्ब्स इन अवर बॉडी। जब कार्ब्स की हमारी बॉडी में रिक्वायरमेंट कम हो जाती है तब ये सारी कंडीशंस होती हैं। यदि यहीं पर क्या हो, एक्सेस कार्बोहाइड्रेट हो, क्या हो, एक्सेस कार्बोहाइड्रेट, क्या हो हमारी बॉडी में, एक्सेस कार्बोहाइड्रेट, एक्सेस कार्ब्स, एक्सेस कार्ब्स। जब एक्सेस कार्ब्स होगा उस कंडीशन क्या हो जाएंगी, हमारी कोरोनरी हार्ट डिजीजेस हो जाएंगी, हाइपरटेंशन हो जाएगा, डायबिटीज हो जाएगी, ओबेसिटी हो जाएगी और स्ट्रोक आ सकते हैं। सो ऐसी कंडीशंस हमारे पूरे बॉडी में आती हैं, लाइक हार्ट डिजीजेस, लाइक हार्ट डिजीजेस, ओबेसिटी, डायबिटीज, ओबिटीज, डायबिटीज, ओबिसिटी, डायबिटीज, हार्ट डिजीज, कोरोनरी हार्ट डिजीज एंड इसके बाद हाइपरटेंशन, व्हाट इज हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर। देन नेक्स्ट कंडीशन स्ट्रोक, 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 हार्ट स्ट्रोक, हम बोलते हैं ना हार्ट स्ट्रोक आ गया या कार्डियक अरेस्ट आ गया, ये हार्ट हार्ट से रिलेटेड हार्ट अटैक आ गया, ये ऑल द कंडीशन किसकी वजह से होती हैं, जब एक्सेस कार्ब्स आपकी बॉडी में स्टोर होते तब ये सारी कंडीशंस होती हैं। अब मैं एक और चीज आपको इंक्लूड करा दूं, ये तो आपका लैक ऑफ कार्ब होता है, लैक ऑफ एक्सेस ऑफ वे होता है। अब हम बात करेंगे रिच सोर्सेज की, रिच सोर्सेज, रिच सोर्सेस की। रिच सोर्सेस कौन कौन से हो गए हमारे, रिच सोर्सेस, रिच सोर्सेस, रिच सोर्सेस कौन कौन से हो गए हमारे, सीरियल्स, पल्सेस, ड्राई पीस, पोटैटो, बनाना, कोलकेसिया, स्वीट पोटैटो, गुड़, बाजरा, ज्वार, ये सारे हम क्या होते हैं हमारे, क्या होते हैं हमारे, रिच सोर्सेज होते हैं। मैं एग्जांपल लिख देता हूं, जैसे ड्राई, जैसे पल्सेस, जैसे पल्सेस, पल्सेस, स्वीट पोटैटो, पोटैटोज, बनाना, गुड, ऑल द एग्जाम्पल ऑफ रिच सोर्सेज, ऑल द एग्जाम्पल ऑफ रिच सोर्सेज ऑफ कार्बोहाइड्रेट। एंड वन मोर थिंग्स, अवर बॉडी नीड एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी, सो कार्बोहाइड्रेट कितने एटीपी देता है, 1 ग्राम कार्बोहाइड्रेट कितने एटीपी देता है, 4 एटीपी देता है, कितने, 4 एटीपी, एटीपी थ्रू बाय द इन, ये बोल सकते हैं इन 1 ग्राम, 1 ग्राम कार्ब्स। इसका मतलब क्या है, एडिनोसाइड ट्राई फॉस्फेट, सो 4 एटीपी हमारे डाइट के कहां से आते हैं, 1 ग्राम कार्बोहाइड्रेट से हमारे 4 एटीपी हमारे बॉडी में मिलते हैं। तो 4 एटीपी मिलते हैं तो हमारे कार्बोहाइड्रेट कितने एटीपी देता है, 1 ग्राम कार्बोहाइड्रेट हमारे कितने देता है, 4 एटीपी देता है। That is all things cover in carbohydrate and सारी चीजें source से लेके lack of
lack of carbohydrate conditions, more in carbohydrate conditions, all the things cover in carbohydrate. And already I told you, carbohydrate is rich source of energy and best source of energy, and most of the 45 to 65% energy come from our carbohydrate. So here carbohydrate is completed, and tomorrow also discuss more three more macronutrients like protein, fat and water. I think that all the points and all the important points cover in carbohydrate and balanced diet. I think you are all the best and keep healthy. Thank you.